ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਮੱਤੂ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਧਿਆ ਆ। ਉਧਰ ਸਾਡਾ ਭਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿੰਦਰ ਗਿੱਲ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਸਮਾਜ ਦਾ ਆਨੰਦ ਲੈ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਪਿੰਡ ਦੀ ਟੀਮ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਖੇਡ ਰਹੀ ਆ। ਮਹਾਨ ਕਬੱਡੀ ਖਿਡਾਰੀ ਨੇਕੀ ਦਾ ਪਿੰਡ ਆ ਤੇ ਇਧਰ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਧੂ ਜੱਟੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਫੜਿਆ ਹੋਇਆ ਗੁੱਟ ਆ ਕਿ ਕੋਈ ਫੜੇ ਗੁੱਟ ਕੋਈ ਪਾਵੇ ਪੂਰੀ ਲੁੱਟ ਕੋਈ ਲਾਉਂਦਾ ਏ ਜੱਫਾ ਅੜ ਅੜ ਕੇ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਜਨੂਨ ਤੇ ਖਾਲਦਾ ਏ ਖੂਨ। ਹੁਣ ਤਾੜੀ ਮਾਰ ਦੋ ਟਕਾ ਕੇ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰਿਓ ਲਵੀ ਸ਼ਰਨ ਇਹ ਜਾਫੀ ਦਾ ਨਾਂ ਦੱਸੀ ਜੀ ਨੇ ਜੱਫਾ ਲਾਇਆ। ਸ਼ਿੰਦਰ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਲਾ ਸਿਰੇ ਦਾ ਜੱਫਾ ਇਹਦਾ ਵੀਰ ਕਹਿੰਦੇ ਮਨੀ ਉਹ ਵੀ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਸਟਾਰ ਆ ਤੇ ਇਧਰ ਨੌਜਵਾਨ ਸੰਧੂ ਚੱਠੇ ਵਾਲਾ ਧਾਵੀ ਪਾਉਂਦਾ ਆ ਕਬੱਡੀ। ਚਾਰ ਜਾਫੀ ਆ ਸਿੱਧਵਾਂ ਦੋਨੇ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ। ਇੱਕ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੀ ਮੈਂ ਹੋਰ ਬੜੀ ਖਾਸੀਅਤ ਵੇਖੀ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਰਲੀ ਪਿੰਡ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਕਸ਼ਾ ਬਦਲਿਆ ਹੋਇਆ। ਸਿੱਧਵਾਂ ਪਿੰਡ ਤੇ ਲੱਖਾਂ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਇਆ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਐਨ ਆਰ ਆਈ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਨਹਾਰ ਬਦਲ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਆ ਸਿੱਧਵਾਂ ਦੋਨਾਂ ਪਿੰਡ। ਹਾਂਜੀ ਸੰਧੂ ਜੱਠੇ ਦੀ ਟੀਮ ਲੈ ਵੀ ਰਣਵੀਰ ਨੋਟ ਕਰ ਲਈ ਵੀਰ ਸੰਧੂ ਜੱਠੇ ਦੀ ਟੀਮ ਇਸ ਮੈਚ ਦੀ ਜੇਤੂ ਟੀਮ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਗਲੀਆਂ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਖੇਡ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜਣਗੀਆਂ। ਭਾਣੋ ਲੰਗਾ ਵਰਸ ਨੱਥੂ ਚਾਲ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜਣ। ਜੋਗੇਵਾਲ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਚ ਆ ਉਹ ਸਾਬੀ ਕਲੱਬ ਮੱਲੀਆਂ ਦੀ ਟੀਮ ਨਾਲ ਆਉਣਾ। ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਟੀਮਾਂ ਵੀ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਲਾਗੇ ਪੁੱਜਣ। ਧਨੀ ਪਿੰਡ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਮੈਚ ਬਲੇਰ ਖਾਨਪੁਰ ਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਣਾ। ਹੁੰਦਲ ਢੱਡੇ ਵਰਸ ਬਲੇਰ ਖਾਨਪੁਰ ਏ। ਪਰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੁਣ ਭਾਣੋ ਲੰਗਾ ਵਰਸ ਨੱਥੂ ਚਾਲ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜਣ। ਹੈਲੋ ਭਾਣੂ ਲੰਗਾ ਤੇ ਨੱਥੂ ਚਾਲ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਜਲਦੀ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਖੇਡ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜਣ। ਉਧਰ ਦੋ ਨੰਬਰ ਖੇਡ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੜੇ ਤਕੜੇ ਮੈਚ ਔਰ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਖੇਡ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੜੇ ਤਕੜੇ ਮੈਚ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਅੱਜ ਖੇਡੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਖੇਡ ਸਟੇਡੀਅਮ ਬਲੇਰ ਖਾਨਪੁਰ ਦੀ ਧਰਤੀ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਰੌਣਕਾਂ ਔਰ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੀ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਚਰਨ ਸੋ ਪ੍ਰਾਪਤ ਧਰਤੀ ਹੈ ਔਰ ਜਿਸ ਧਰਤੀ ਤੇ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਮਾਲਾ ਜਿਸ ਧਰਤੀ ਤੇ ਪੁੱਜੇ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਵੀਰ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੀਆਂ ਡਿਊਟੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸਾਂਭੀਆਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਔਰ ਜੀ ਆਖਦੇ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਰਵਿੰਦਰ ਸਾਡੇ ਵੀ ਲੰਬੜ ਵੱਲੋਂ ਬੋਲੇ ਦਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹਰ ਹੈਪੀ ਬਲੇਰ ਖਾਨਪੁਰੀਏ ਦਾ ਤਜਿੰਦਰ ਸਾਪੀ ਸਾਰੀ ਤਜਿੰਦਰ ਨਿੱਜਰ ਵੱਲੋਂ ਕਹਿੰਦੇ 31,000 ਦੇ ਨਾਲ ਔਰ ਜਿੰਦਰ ਖਾਨੋਵਾਲ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਉਹ ਮਹਾਨ ਖਿਡਾਰੀ ਉਹਦੇ ਵੱਲੋਂ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਬੱਗੇ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਗੋਲਡ ਰਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਣ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਲੰਬੜ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਬੱਗੇ ਨੂੰ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣੇ ਹੈ। ਇਹ ਵੀ ਮਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਅਗਲੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਫਿਰਦੇ ਦੀਪੇ ਬਾਈ ਸਟੇਜ ਤੇ ਆਈ ਯਾਰ ਦੀਪਾ ਬਾਜੀ। ਹੈਲੋ ਨੱਥੂ ਚਾਲ ਦੀ ਟੀਮ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਖੇਡ ਸਟੇਡੀਅਮ ਆ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਰਸੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੈ ਉਹ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਮਾਤਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਕੁਰਸੀਆਂ ਹੈ। ਕੋਈ ਵੀ ਵੀਰ ਸਟੇਡੀਅਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਜਾਵੇ ਇਹ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੇਅਰ 'ਚ ਲੱਗੀਆਂ ਉਹ ਮਾਤਾਵਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹੈ। ਅਗਲੀਆਂ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਖੇਡ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਡਣਗੀਆਂ। ਸਾਬੀ ਕਲੱਬ ਮੱਲੀਆਂ ਵਰਸ ਜੋਗੇਵਾਲ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਉਹ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜਣਗੀਆਂ। ਬਲੇਰ ਖਾਨਪੁਰ ਬੀ ਵਰਸ ਧਨੀ ਪਿੰਡ ਇਹ ਟੀਮਾਂ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਲਾਗੇ ਪੁੱਜਣ। ਬਲੇਰ ਖਾਨਪੁਰ ਬੀ ਵਰਸ ਧਨੀ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਆ। ਇੱਧਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਲੱਗਿਆ ਰੋਡ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਆ ਇਹ ਟੀਮ ਮੇਰੇ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰੋ ਪਿੰਡ ਨੱਥੂ ਚਾਲ ਦੀ ਖੇਡ ਰਹੀ ਆ ਤੇ ਦੂਜੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਆ ਇਹ ਟੀਮ ਪਿੰਡ ਭਾਣੋ ਲੰਗੇ ਦੀ ਆ। ਐਨ ਕਹਿੰਦੇ ਸਿਰੇ ਦਾ ਮੈਚ ਹੋਣ ਲੱਗਿਆ। ਕਦੇ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪੁਰਾਣੇ ਜਿਹੜੇ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਸਟਾਰ ਖੇਡੇ ਆ ਸਰਦਾਰ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਰਾਣਾ ਕੈਨੇਡਾ, ਮੱਖਣ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੈਨੇਡਾ, ਤਾਰੀ ਤੇ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਰਵੀ ਪੰਡਿਤ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡਾ ਭਰਾ ਕੀਪਾ ਤੇ ਜੋਰੇ ਹੋਣੀ।
एक पासे टीम मेरे वीरो नथू जाल ते दूजे पासे भाणो लंगा दी टीम खेल रही है। इस वेले पाली काली कहिंदे भाणो लंगा पिंड है इस गबरू का रेड पाउण दे वास्ते वाधा होया। इधरले पासे नथू चल गया करदा पुश ते पॉइंट रेडर दे वास्ते जुड़दा होया। इधर कहिंदे पहला पॉइंट है जिहड़ा पवी ने अपनी टीम दे हिस्से दे विच जोड़ दित्ता। बोले भाई स्टेज ते आई यार बोला भाई स्टेज ते आवे। अगली कबड्डी पाउण दे लई इस नौजवान दा कहिंदे बुआ नाम है ते उच्चा लम्मा जिहा कद है के जिथे भाइयां विच नहीं एका जिथे पैर पैर ते ठेका खुली बिकदी जिथे शराब है लोको ए मेरा पंजाब है। जिथे रोटी जोगे बजदे नहीं दाने चिट्टा पींदे छोटे छोटे न्याणे नसा बिकदा बेसाब है लोको ए मेरा पंजाब है लोको ए मेरा पंजाब है। पंजाब की धरती है गुरुआ पीरां की धरती है। इन्हां दिनां दे दौरान कहिंदे पंजाब दे खेड मेलियां दा चैजुअल बड़ा बिजी हुंदा ते हर एक दिन पंजाब दे विच चार चार पंज पंज दे करीब कप हुंदे आ ते अज कहिंदे बलेर खानपुर दे विच लगियां होईयां रौनकां ते नौजवान इस वेले आपां वेखीए वी नत्थू चाल दी टीम दा शरण पंडित कहिंदे कबड्डी मदा उधरले पासे मेरे वीर लग्या होया जफा है ते पाट इस वेले जाफी दे वास्ते जुड़दा होया। आ वी नौजवाना पा कबड्डी गबरूआ गोरा निशोर रंग है गुंदमा शरीर इस गबरू का कि गुंदमा शरीर भैन पट्टा विच गुगियां साना जे शरीर विच ताकतां ने गुजियां गुजियां ताकतां खेड कबड्डी दियां ला नथू चाल दी धरती दा नौजवान ट्राई तां कीती है पर पॉइंट इस वेले रेडर दे वास्ते जुड़दा आ। कबड्डी खिडारी नोट कर लैन जिहड़ा खिडारी फाउल खेडेगा भी थोड़ा गलत इस्तेमाल करेगा किसी भी दा दा ते उस प्लेयर नूं मैच तो जिहड़ा बाहर बिठाया जाना है प्रबंधक कमेटी का हुक्म है। इधर बुआ नौजवान धाबी इस वेले पॉइंट है जिहड़ा अपनी टीम दे हिस्से विच जोड़दा होया। अगला मैच जिहड़ा बलेर खानपुर बी वर्से धनी पिंड दीआं टीमां पुज्जण पर उस तो पहला कहिंदे साबी क्लब मल्लियां दी टीम दा जिहड़ा मैच है वह जोगेवाल दे नाल खेडिया जाणा। मल्लियां दा साबी साडे तो सदा दे लई विछड़िया काले संघां दा संदीप विछड़िया ਹਟੂਰ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅਮਨ ਤੇ ਅੰਬੀ ਵਰਗੇ ਵਿਛੜੇ ਆ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਬੱਬੂ ਵਿਛੜ ਚੁੱਕਿਆ ਤੇ ਵਿਕਰਮਜੀਤ ਜੁੰਗੀ ਵਰਗੇ ਧੂਰਕੋਟ ਦੇ ਮੋਹਣੇ ਵਰਗੇ ਨੇਕਾ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਸਟਾਰ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਵਿਛੜੇ ਆ ਤੇ ਇੱਧਰ ਨੌਜਵਾਨ ਧਾਬੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਮੱਦਰ ਦੇ ਕੱਦ ਵਾਲਾ ਪਾ ਰਿਹਾ ਕਬੱਡੀ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਚਾਰ ਜਾਫੀ ਆ ਐਨ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਢੂ ਜੱਫੀਆਂ ਪੈ ਚੁੱਕੀਆਂ ਤੇ ਲਾਸਟ ਸਿਰੇ ਦਾ ਜੱਫਾ ਰਾਣਾ ਬਰਮਾਲੀਪੁਰ ਦੀ ਫੈਸਲਾ ਕਰਦੇ ਆ ਵੀ ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਜਿਹੜਾ ਜਾਫੀ ਦਾ ਮੈਂ ਓਵਰ ਟੂ ਸਟੇਜ ਭਈਆ ਬੀ ਗਰਾਊਂਡ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਮੈਚ ਸੀਗਾ ਟੰਡੋਵਾਲ ਤੇ ਚੀਮਾ ਕਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਸੀਗਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫੇਰ ਮੈਚ ਹੋਊਗਾ ਬੀ ਗਰਾਊਂਡ 'ਚ ਸਿੱਧੇ 8 ਨੰਬਰ ਦੇਣੇ ਆ ਬੀ ਗਰਾਊਂਡ 'ਚ ਦੋਵੇਂ ਟੀਮਾਂ ਆ ਜਾਣ ਟੰਡੋਵਾਲ ਬਸ ਚੀਮਾ ਕਲਾਂ ਬੀ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣ ਦੋ ਮਿੰਟ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਧਰ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਬੂਆ ਨੌਜਵਾਨ ਧਾਬੀ ਫਿਰ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਧਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਯਾਰੋ ਇਹ ਖੇਡ ਹੈ ਅਨੋਖਾ ਰੱਬ ਨੂੰ ਵੀ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ ਲੇਖਾ ਤੇ ਜੋਖਾ ਜੋ ਲਿਖਿਆ ਵਿੱਚ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਉਹ ਕੋਈ ਖੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕੰਮ ਕਰੋ ਚੰਗੇ ਭਾਵੇਂ ਮਾੜੇ ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕੰਮ ਕਰੋ ਚੰਗੇ ਭਾਵੇਂ ਮਾੜੇ ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕਾਕੇ ਬਾਈ ਸਟੇਜ ਤੇ ਉਧਰ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਟੇਡੀਅਮ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੁਝ ਮਾਤਾਵਾਂ ਤੇ ਭੈਣਾਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਮੈਚਾਂ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਨਣ ਦੇ ਲਈ ਪੁੱਜੀਆਂ ਕਿ ਪਿਆਰ ਦਾ ਕੀ ਮੁੱਲ ਸੀ ਪਿਆਰ ਤਾਂ ਬੁੱਲਾਂ ਉੱਤੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਕਿ ਪਿੰਡ ਚੀਮੇ ਦਾ ਪਿਰ ਤਾਂ ਲੋਕੋ ਗੱਲ ਸੱਚ ਕਹਿ ਗਿਆ ਕਿ ਪਿਆਰ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਮਾਮਾ ਕੋਲੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਕਿ ਪਿਆਰ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਮਾਮਾ ਕੋਲ ਰਹਿ ਗਿਆ ਇਧਰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਮੱਦਰ ਜੇ ਕੱਦ ਵਾਲਾ ਧਾਬੀ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਰਿਹਾ 62-65 ਕਿਲੋ ਦੇ ਕਰੀਬ ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਦਾ ਭਾਰ ਹੋਵੇਗਾ ਉਧਰ ਗਿੰਦਾ ਚਾਚਾ ਤੇ ਹੈਪੀ ਭਲਵਾਨ ਭੇਟਾਂ ਵਾਲੇ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਮੈਚ ਦਾ ਲੈ ਰਿਹਾ ਆਨੰਦ ਤੇ ਫੜਿਆ ਗਿਆ ਗੋਟਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੰਦਿਆਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਪਰ ਪੁਆਇੰਟ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਧਾਬੀ ਨੇ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਜੋੜਦਾ ਹੋਇਆ ਉਧਰੋਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸ੍ਰੀਮਾਨ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਦਿਆਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਟਾਹਲੀ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਪੁੱਜਣ ਵਾਲੇ ਹੈ 5-10 ਮਿੰਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਹੀਕਲ ਗੇਟ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜੇ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ ਔਰ ਇਸ ਨਗਰ ਦੇ ਪੰਜ ਸਰਪੰਚ ਨੰਬਰਦਾਰ ਔਰ ਗਵਾਂਢੀ ਪਿੰਡਾਂ ਤੋਂ ਜਿਹਨੇ ਵੀ ਪੰਜ ਸਰਪੰਚ ਨੰਬਰਦਾਰ ਪੁੱਜੇ ਹੈ ਜੀਆਂ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਾਰੀਆਂ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਸਪੋਰਟਸ ਕਲੱਬ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਜੀਆਂ ਆਖਦੀ ਹੈ
लखो जी स्पोर्ट्स क्लब बलेर खानपुर नाइतरले पासे बोला कबड्डी पाउंदा मेरे वीरो शरीर फिट है चल मैं कद ते पा रेड़े सिड़े पैर का वादा करता हुए जेड़े वीर कोल मूव स्प्रे उस वीर नूं बेनती है भी वह मूव स्प्रे जल्दी नाल ही ग्राउंड दे विच पहुंची कर दे एक नौजवान ते थोड़ी सट लगी है बिट्टू बिहारीपुर वाला ते बलेर खानपुर का मनजीत वह भी इस तो अगले मैचों के लिए तैयारी कर लेंगे ते इधर पॉइंट आ जिहड़ा नौजवान धावी ने अपनी टीम दे हिस्से में जोड़ दिता हुण जवाना कबड्डी पाउणी आ क्योंकि दो कबड्डियां जिहड़ियां बंद आ इधर कहते कबड्डी पाउण दे लई नौजवान धावी इस वेले खेड मैदान दे विच शरण पंडित मैदान दे विच वधिया होया एक संजीव पंडित सुरखपुर ते नौजवान कहते शरण पंडित मैदान दे विच पा रहा कबड्डी सामने चार जाफी आ चारा चो कि लाऊ टिकाने का जफा केड़ा कहते अज रुड़की वाले गोगो की तरह जा पंडाल वाले सुखे की तरह जा कालमा वाले गुरविंदर की तरह पर नौजवान ने कहते एक वखरे जे स्टाइल दे नाल पहला गुट फड़िया फिर बजी जोरदार कैंची ते आपां वेखिए वी ये पॉइंट आ जिहड़ा जाफी ने अपनी टीम दे हिस्से में जोड़ दिता अगली कबड्डी मेरे वीरो अगली रेड खेड़ दे ग्राउंड दे विच समंदर जा कद गोरा चिट्टा रंग है इस गभरू का वह कबड्डी पाउण दे वास्ते वाधा होया रग रग दे विच समाई हुई है लोकां ने तिरां दे विच बसाई हुई है कौम जग दे उत्ते पंजाबियां दी जिन्हां प्रीत कबड्डी नाल पाई हुई है कबड्डी दे नाल प्रीत पै गई है ना बोला ना जान अगली कबड्डी पा रहे है जेड़े वीर दे कोल मूव स्प्रे आ बेनती आ भी ओह वीर मूव स्प्रे जल्दी नाल ही ग्राउंड दे विच पहुंची कर देवे जेड़े वीर कोल स्प्रे आ कृपा करके कबड्डी दे ग्राउंड दे विच भेज दित्ती जावे ना बोला इस वेले कबड्डी पाउंदा होया एक प्लेयर खानपुरिया पर आ वेखो एक बारी ताड़ी मारो दर्शक वीरो बल्ले बल्ले होई पई है कबड्डी दे ग्राउंड दे विच आ वेखो कि मैं तड़के उठ के डंड बैठकां लाउंदा सी पो माघ दी ठंड मेरे मथे तो मुड़का चौंदा सी भर भर के सन्ने दुध पी गया पीपे खा गया खोए दे हुण पट नहीं आउणे मित्रा हथ बन गए ने लोहे दे इधर भी जफा ते इधर भी जफा दर्शकां दीआं निगाहां मेला भरिया पिया चप्पा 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 झरखा कबड्डी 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 बल्ले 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 मारो ताड़ियां दर्शक वीरो अगली कबड्डी पाउण दे लई बूहा नौजवान धावी मैदान दे विच वधिया इस मुंडे ने कहते डौले ते टैटू बनवाया होया के बापू तेरी लोड़ है अज भी कई थावां ते इस नौजवान ने अपने बाप की फोटो बनवाई आ जेड़े जेड़े नौजवान अपने माता पिता नूं प्यार करदे इक ताड़ी मारनगे जोरदार हैलो इधर पॉइंट नौजवान जाफी इस वेले ला एन सिरे का जफा पॉइंट अपनी टीम दे हिस्से में जोड़दा होया उधर श्रीमान संत बाबा दयाल सिंह जी टाली साहब वाले वह भी इस कबड्डी कप से पुज रहे हैं पर इधर मैच का समा भी जरा समाप्त आ लवी नोनी केड़ी टीम इस मैच के जेतू रही आ संगत नूं जरूर दसी ये मैच के भाणो लंगा की टीम जेतू रही है रुपिंदर जलाल जी वह भी कबड्डी के खेड ग्राउंड के पुजणगे उस तो पहला बिट्टू बिहारीपुर से मनजीत बलेर खानपुर किवें आ पाले सैटा अगले मैच दीआं टीमां साबी क्लब मलियां दी टीम जिहड़ी ग्राउंड दे विच पहुंच चुकी आ जोगेवाल दी टीम मैनूं याद आया मलियां वाला बोगा लै भी बोगिया तलेर दे विच पुज्जिया सी तूं कहिंदा दुल्ले दे नाल एन कहिंदे सिरे दे जफे लाए ते बिट्टू जद कैंची पा के बोगा घूमदा ते फिर साडे मालवे दे विच दुनिया ने ओह कहिंदे इस नौजवान का मानसकार किया अजे तक बोगे नूं याद होना कबड्डी का स्टार ते इधर अंग्रेज साडा भरा ये भी कबड्डी का स्टार आ ते इस मैच की जिहड़ी बात आ माइक ते इसे पिंड का महान बुलारा मनजीत बलेर खानपुर ते बिट्टू बिहारीपुर जी गल करनगे हाँ जी साडे दरमियान इस इलाके मानयोग शख्सियतां जो पुज रही ने बाबा लखो स्पोर्ट्स क्लब की सारी ऑर्गेनाइजर प्रबंधक कमेटी के वलों
जिया एक कदम सिर मत्थे ते सरदार गुरमीत सिंह जी एसएचओ साहब तरन तारण सरदार निर्मल सिंह जी एसएचओ साहब टंडल जो उन्होंने सारिया माणयोग शिशित चाहे लागले पिंड तो सरपंच साहब चाहे मैंबर पंचायत साहब तो साडे दीपा जी काका जी उन्होंने सारी प्रबंधक कमेटी का बहुत बहुत धन्यवाद दिते जी आया नू ला इस समय खेड के मैदान के सामने आप दिखांगे अंग्रेज पंडाल मलिया पिंड वाला कबड्डी पा रहा है दूसरे पासे जोगे वाली करन करदा हटराई नथू चाल वाले पासे टीम जिहड़ी है मलिया की खेड रही है ते बलेर खानपुर पिंड वाले पासे जोगेवाल की टीम है कुलवंत जोगेवाल का पिंड है आरजेस पिंडला ए गगन अड़वन सामने चार उधर तैयार ने ला अमृतपाल बुग्गा नाम इस अड़वन का कि वधिया खिडारी का जमाना है पुकार दा गुंदवा शरीर जाफी तेज रफ्तार दा पिंड एदा मलियां ते गल विच गानी है बुग्गे दी ता दोस्त दुनिया दीवानी है फैन ने लोग इस दे ना इधर कबड्डी सामने मैदान विच मलियां दे साबी दा छोटा वीर ए नौजवान योदा मलियां वाला पहला कबड्डी मनजीत बलेर जी गल करनगे लो जोगेवाल दे खिडारी सम मेरे दोस्तो चार एक खिडारी बिल्कुल तैयार ने ते तीन खिडारी केसा तारी ते सिखी स्वरूप दे ने मैं जोगेवाल दी टीम दे कोच साहब नूं बेनती करदा कि इंदरजीत सिंह नहीं तां अज खेड मैदान विच जरूर खेडणा दी सोणी सट लगी खिडारी विच गैप पए सो परमात्मा करे सारे खिडारियों नूं तंदुरुस्ती बख्शण जी लो जोगेवाल दी टीम दे वल्लों इस समय रूपे दी कबड्डी नौजवानों आ टीम दे खिडारियों दे मालवे दबाबे दे विच नाम चलते ने फिर पिंदर जलाल जी हुण अगली टीमां दे वास्ते अपनी तैयारी करनगे और पॉइंट इस समय लाओ बिट्टू बिहारीपुर जी अंक टीम दे वास्ते जुड़दा करो गल अगली बहुत ही वधिया इस समय मुकाबला खेड दे मैदान विच अंग्रेज मलिया वाले दी कबड्डी ते कैंची लग चुकी है बलेर खानपुर बी ते तनी पिंड दी टीम अगले मैच दे वास्ते तैयारी कर लैण साडे सत्कारयोग हरविंदर पाल सिंह नसीरपुर तो बुझे ने उन्हां दा बहुत बहुत धन्नवाद है इधर सिख सरदार की कबड्डी के दसवें गुरु ने वार के पिता अपना लाज रख ली सी हिंदुस्तानिया की पहले नंबर ते सदा पंजाब आंदा गल जद भी चले कुर्बानिया की हरी सिंह नलोरे असी ढांग पाई कौम अज भी डरे फगानिया की ऊधम सिंह दलेर का नाम सुन के राणी कमदी फिरे बरतानिया की मलिया दे साबी का वीर कबड्डी पा रहा सामने योदा मलिया वाला आ दूसरे पास सिख सरदार फिर इसे में करता है पकड़ मजबूत दर्शक भी ताड़ी मार के हलाशेरी दे रहे ने कि नंबर जाफी दे वास्ते है नंबर जाफी दे वास्ते जुड़ गया है लो दोस्तों बड़ी खुशी वाली गल है ठीक साढ़े क पांच बजे पचास साल के नौजवानों का जो मैच खेडा जाएगा सो बिल्कुल तैयारी खिचण सुखविंदर सिंह जी उन्होंने बेनती है सो मेरे सत्कारयोग वीर भाई जी उन्होंने भी बेनती जो कि अज्ज इस मैच के रेडर होणगे आपो अपने समय में कबड्डी खेडी है बड़ा नाम ते रूपे की कबड्डी लो जोगेवाल दे वल्लों इस समय दर्शक वीर परमा हुंगारा ते पॉइंट लाओ इस समय जाफी दे वास्ते बिट्टू बिहारीपुर जी करो अगली गल मैच दे विच बलेर खानपुर बी ते धनी पिंड दी टीमां बहुत जल्द खेड दे मैदान दे लागे पुज्जण इधर अंग्रेज की कबड्डी है कि किदां रिड़ पैंदी आ फला के बहताई लोको केड़ा चतराई नाल टच लाके भजदा केदी डाज किदां दी केदी भाज किदां दी केड़ा सिद्धा जाफी दी है हिक विच वजदा मोरे किवें खड़दा है चीन दी दीवार वांगू मार मार तौला है किवें कोई अग करदा किदां गुट फड़ हुंदा किदां कैंची अरो लगदी ते किदां बंदा भज भज बंदे विच वजदा उतार कपड़े आना पैंदा है कबड्डी दे मैदान विच ते सब कासे दा है फिर पता लगदा ना दावा पेचां दा इधर मलियां दा बुग्गा नहीं जफा ला सके ते नंबर धावी दे वास्ते दुनिया दा स्टार खिडारी है के चंडियां गडासियां दे वार नहीं चलदे गोली अगे कदे हथियार नहीं चलदे ओ कदा सरपंच जिहदे नाल पिंड दे बंदे चार नहीं चलदे फत्तोवाल दा सोनू गल्ला सच लिखदा किसे किसे मैच सुपरस्टार नहीं चलदे मलियां दे योधे ने पाई होई कबड्डी है उधर एक मोना तीन ज्ञानी ला फुट गुट फड़ के ला ली कैंची ढंडोवाल वर्सस चीमा कलां इन्हां नूं सिद्धे 8 पॉइंट दित्ते जाणगे ए ग्राउंड च मैच आऊगा इहो लाओ रूपे की कबड्डी
जोगे वाले पिंड दे वालों फह पै चुकी है और चार जापी लो बिलकुल तैयार ने चौहान कन्या के प्रभुगे होने की गल की बिट्टू बिहारी पुरजी ने क्योंकि बड़े बड़े नाम चलते खेड प्रेमियों के लाओ सामने तगड़ी कोशिश की हुई सट महसूस करता हुआ जोगेवाल का खिडारी रूप साढ़े बहुत सत्कारयोग नसीरपुर तो कबड्डी कोच साहब सरदार सिंदरपाल सिंह जी पंजाबी मां बोली का बड़ा सत्कार दे के गए ने सो मैं जिंदगी भर सारे वीरों का ऋणी रहांगा कि जिन्हों के बहुत बड़े पराले होंगे पंजाब के वक्ो वक्रे टूरनामेंट में बोलन का मौका मिलता है लाओ खेड मैदान जुड़िए समय चार खिडारी ने लाओ जोगेवाल का रमनप्रीत सरमन वर्गे आओ कैसा तारी कबड्डी कोशिश करता सी पर पॉइंट समय ताबीली पा गोपी कबड्डी बई जे इंदर जी अज खेलता हों गल वक्री होनी सी क्योंकि बहुत समंदर कद है ते बड़े बड़े जाफियां नू ठल पा दिंदा लाओ राणा बरमालीपुर जी होना ने फैसला कर दिता कि पॉइंट समय ताबीली और बिट्टू बिहारीपुर जी करो अगली गल रमन मलिया वाला कबड्डी पाने के लिए मालक नू याद करके वध्या है तावियां दे उत्ते जाफी चार ने आ तावियां दे उत्ते बड़ा माण है क्योंकि अंग्रेज मलिया ते योदा ते रमन तीनों इको टीम दे लई पिंड पद्धर दे मुकाबले दे बहुत तगड़ा खेडदे गबरू उधर बग्गा बलेर खानपुरिया भी टीम तैयार करके लैके पुज गया है बलेर खानपुर बी दा मैच जिहड़ा तनीपुर दे नाल खेडा जाना है साडे वीर किंदे होनी हैप्पी होनी तनी पिंड वाले पुज गए ने टीम दे नाल इधर रब वर्गे दर्श वीर निगाह टिकाईआं होईआं ने खेड मेले नूं तक रहे ने कि दर्शक हुंदे ने रब दा रूप दूजा दर्शकां नाल ही मैदान फबदे ने हौसला वधा देण तारियां नाल दर्शक जदों खिडारी सीधा हिक विच वजदे ने जदों खिडारी सीधा हिक विच वजदे ने लै किंदे दी कबड्डी है उधर मलियां दा बुग्गा बहुत तगड़ा जफा ला के नंबर अपनी टीम लई जुड़ गया है राजा पंडाल दोने वाला भी पुज्या है बड़े राजे होणा दा धन्नवाद है 6, 7 ते 8 दसंबर पंडाल दोने दा कबड्डी कप है जिथे सदियां होईआं 40 किलो दीआं टीमां 58 किलो 70 किलो नूं कहिंदे वी 21,000 ते 16,000 इनाम है पंजाब दीआं 8 नावर अकैडमियां 1,51,000 1,25,000 दी टक्कर पिंड पंडाल दोने दा कबड्डी कप होणा है सब नूं सद्दे ने उस खेड मेले दे वास्ते और लाओ खेड मैदान विच समें जुड़िए जोगेवाल दी टीम दा खिडारी गोपी सिख सरदार कबड्डी समें पा रहा खेड मैदान विच लाओ चार जाफी बिल्कुल तैयार ने एक नंबर तो बहुत तगड़ी कोशिश सी पर पॉइंट सफलता प्राप्त हुंदी हुई जोगेवाल दा गोपी के रब्बा टुट बागे दी सरहद जावे मत्था जानन काणा साहब नू टेकियां जी टक्कियां हीर रांझे दा झंग जाके राज राज कसूर नू वेखियां जी कुम्मा गली जा लाहौर वाले टप विच पिछौर दे सिकियां जी सोनू फत्तोवाल सरहद दे ना दिया पंजाब पाकिस्तान की है जी लैंदे पंजाब दी गल चढ़दे पंजाब दी गल कबड्डी नू सफलता प्राप्त हुई है और लाओ खेड मैदान विच रूपे हुणा जोर लगा ते पर पॉइंट इस समय देखांगे वे केड़ी टीम दे वास्ते है बिट्टू बिहारीपुर जी करो पिंडर ने कोशिश कीती जफा लाउण दे लई पर कामयाब नहीं होया नंबर 22 दे वास्ते जुड़ गया है इधर सामने कबड्डी अंग्रेज दी अंग्रेज मलिया वाला फिर कबड्डी पाने लई तैयार बर तैयार के भागा वाली खेड जो खेड हुंदी उस वेले धरती नूं पग लग जांदे ने भागा परियां मावां दे भागा परे पुत जिते खेड दे मैदान फब जांदे ने पैंदियां ने रेडां ते लगदे ने जफे जदों भागा वाला समां हुंदा रंग बज जांदे ने भागा वाली टीम जदों जितदी है कापियर कबड्डी दे प्रेमियां दे लहू वध जांदे ने केड़ी टीम अज बलेर खानपुर दा कबड्डी कप जितेगी इह ते समें दी बात पवेगी माइक दो नंबर स्टेज दे हवाले हैलो आया ढंडोवाल ते चीमा कलां दा मैच होया सी इहदे विचों ढंडोवाल जेतू आ ते सिम्मा जिहड़ियां बी ग्राउंड च बिसलां सी ओह इत्थे स्टेज ते फड़ा जावे लओ बी ग्राउंड दे विच मुकाबले मेरे सामने समाप्त हो चुके ने और ए ग्राउंड जिहड़े बाकी मैच रहिंदे ने ए ग्राउंड दे विच खेडे जाणगे जोगेवाल महान कबड्डी खिडारी ते कोच साडा वीर पुज्जिया है कुलवंत जोगेवाल दा भी बहुत-बहुत धन्नवाद है अज पुत्र इंद्रजीत नहीं खेड रहा आज टीम दी कहिंदे भी वड्डी जिम्मेवारी है खेड दे मैदान च रमन मलिया वाले ने पाई हुई कबड्डी पैंदी हुई कबड्डी ते चार जाफी ने तैयार बर तैयार कान टकदा गबरू नूं फड़ लिया गुट लागी कैंची पर पगड़ नहीं मजबूत कीती ते नंबर 22 दा इस दे नाल ही जित्तां हारां दे फैसले है साबी क्लब मलिया दी टीम लगदा भी बाजी मार गई है साबी क्लब मलियां दी टीम इस मैच दी विन टीम है मेरी बेनती है बग्गे होणा नूं टीम लैके मैदान च पुजाओ बलेर खानपुर बी दा मुकाबला जो खेडा जाएगा वह तनीपुर दे नाल होवेगा
हां जी साबी क्लब मलिया की टीम इस मैच विच जेतू है। पहाड़ीपुर तो अनोख सिंह अनोखा जी दो सैकल बन के दंदा दे नाल घुमा के दिखा रहे ने। दर्शक वीरो पहला तारियां जरूर मारो रवायती खेडां दे वास्ते और बाद विच मान सम्मान जरूर आपां करांगे। और रुपिंदर जलाल जी उन्होंने बेनती की खेड मैदान विच पहुंच जाण जी मिट्टू बिहारी जी और नसीरपुर तो साडे सुंदरपाल सिंह जी कबड्डी कोच साहब दोनों कमेंटरां दे वास्ते वड्डा मान सत्कार दे रहे ने। बलेर खानपुर बी ते तनीपुर दी टीमां दे दरमियान ये बहुत वधिया मुकाबला जो शुरू हो जा रहा है। नाल ही मेरी बेनती है अगले मैच के वास्ते हुंदल टड्डे ते बलेर खानपुर बी ए टीम बोले होना बेनती है हैप्पी होना लियाओ अपनी टीम तैयार करके इधर गोबिंद स्टूडियो दे कैमरे भी फोकस ने खिडारियों के पल एक अंदाज कवर किया जा रहा है। मेरे बात ही सत्कार्य उस्ताद हरविंदर पाल सिंह ने नसीरपुर तो 500 रुपया खेड बोलां दा मान भेजदे आ। मनजीत बलेर दे वास्ते भी बड़ा मान है धन्यवाद है। इधर तनीपुर दे नाल बहुत तगड़ा मुकाबला बलेर खानपुर बी टीम का हो जा रहा है। एक पासे टीम बलेर खानपुर की खेडेगी और एक पासे टीम बिट्टू बिहारीपुर की दसो कि टीम है। बलेर खानपुर के नाल तनी पिंड है तनी पिंड का मुकाबला जो हो जा रहा तनी पिंड बलेर खानपुर बी टीम का मुकाबला है। इधर बग्गा साडा वीर गिंदे वर्गे बोला भाजी स्टेज ते आवे दीपा भाजी साधा नूं हकबिंदर ते मनी जिन्ने जफे लाउणगे नब यूएसए वालियां वल्लों 100 रुपये का मान सत्कार दिता जाएगा। हो सकता 100 तो 500 की गल हो जाए जेकर थोड़ी मैच के गर्मी आ गई फिर 1100 की गल हो सकती है क्योंकि बहुत बड़े मान सम्मान होंगे ने खेड प्रेमियों के लिए। और साउंड वाले भाई शार्प होंगी थोड़ी बंद करो सुखा साउंड जी शार्प हो रही है बंद करो थोड़े जा। हाँ जी मैच की जल्द शुरुआत की जाए बिट्टू बिहारीपुर जी हम जल्द आप शुरुआत करेंगे। बाद रुपिंदर जलाल जी उन्होंने बेनती है कोई अपनी तैयारी करेंगे खेड मैदान। हाँ जी 15 नंबर जी मास्टर इंद्रजीत सिंह जी खैरा साहब जेडी टीम दे पहला 15 नंबर होंगे वो टीम विनर होगी नोट कर लो। सो जेडी टीम दे मनी मेरा वीर संगरूर तो कली की सेवा कर रहा परसों तो सो मैं अपने छोटे वीर का बहुत बहुत धन्यवादी हाँ जो कि ग्राउंड की पूरी ग्राउंड को सजावट दे रहे हैं। मैच की जल्द शुरुआत की जाएगी और खेड मैदान विच आज दे महान जो कबड्डी के खिडारी पहुंचे ने बाबा लखो स्पोर्ट्स क्लब टीम वालों समूह ग्राम पंचायत के वालों सारे कबड्डी के खिडारियों वालों और साढ़े इस इलाके दी मान जो शख्सियतों का एक एक कदम सिर मत्थे ते फुला मार की हाजरी। लो दोस्तों एक बार जोरदार तारियां मार दो पहली कबड्डी इस समय बग्गे नौजवान की कबड्डी लो पै चुकी है। सरदार संतोख सिंह जी नूं मान है 2011 का सुधाणियां का कबड्डी कप होया फिर समस्तपुर की धरती से कबड्डी कप होया सोने की मुंडी ना बड़ा खिडारी सम्मान किया गया है। सो अज भी सोने की मुंडी भाई जिंदर खानोवाल जी हुणी पाउणगे ते और बिसल का इशारा जेड़ा चाचा लखणगे पट्टियां वाले करा जी ते पॉइंट बलेर खानपुर की टीम लई बग्गे दे वास्ते इक वारी खुल के ताड़ी मार दे जोरदार। इस नगर का माण मत्ता खिडारी है बग्गा बलेर खानपुरिया अज कहिंदे कबड्डी दे स्टार जिंदर खानोवाल दे वल्लों सोने की मुंडी का मान सम्मान किया जाना है और बलेर खानपुर के बोले नूं मोटरसाइकल दिता जाना है साढ़े हरविंदर लंबड़ाणा वालों। पर इधर अकविंदर का इजाफा हो गया एक एक नंबर से कहते भी 100-100 रुपये की गल जी की जानी है कि जिन्होंने सैकल नहीं सी नसीब होंगे उन्होंने तू दिन फेरे तेन खेड़ खेड कबड्डी नहीं मैं बुलटा दे दिन दे देखे गेड़े जेडे दिल्ली जा तरसते लवाते उन्होंने कनेडा के टूर तू वाह नहीं कबड्डी नहीं कई घर की गरीबी करती दूर तू इधर गिंदे की कबड्डी है इधर नथू चाल तो साढ़े वीर पुजे हुए हैं हर साल बड़ा खेड़ मेला अपने पिंड कराते हैं नथू चाल वाले का धन्यवाद है। उधर इबन पिंड तो माधु होनी सत्ते होनी पुजे हुए है इबन वाले माधु होना का सत्ते होना का भी बहुत बहुत धन्यवाद। सामने मैं तक रहा बलवीर सिंह निजरा तो पुजे है
जिस पिंड हर साल बहुत वड्डा कबड्डी महाकुंभ हुंदा है। निजरा पिंड वाले बलवीर सिंह उन्हां दा भी धन्नवाद है। और पेटा तो बाबा प्राणी बेरी वाला सपोर्टला पेटा दे चाचे गिंदे उन्हां दा धन्नवाद है। हर साल अगस्त महीने चार दिन लगातार टूरनामेंट चलता है पिंड पद्धर के मुकाबले। और साढ़े वीर हरनेक होना का नेके होना का पीते होना का पिंदे हुई भी पुजे है रणजीत होना का और गुरमीत होना का सारा का धन्यवाद है। कबड्डी का स्टार कहते भी चन्ना पेटा वाला मानी पेटा वाला कनेडा च बल्ले बल्ले कराई है। पर इधर जफा हैप्पी का जफा लग गया है। हैप्पी पंडित जफा ला के बल्ले बल्ले करा मनजीत बलेर जी गल करो। लो सुंदर मैं चलता हुआ इस समय खेड मैदान बलेर खानपुर की टीम के वलों लो बग्गा बलेर कबड्डी इस समय पा रहा खेड मैदान चार जाफी बिल्कुल तैयार ने। कौन कोशिश करता इस समय दो नंबर तो दर्शक वीरियो तो मेरे नौजवान कबड्डी के खिलाड़ी हो जिहड़ी चीक हुंदी वो शरारत हुंदी है जिहड़ियां तारियां हुंदी वो हौसला वधाई हुंदी है। आपां तारियां मारेंगे चीक कोई भी मेरा दर्शक वीर ते चाहे मेरे पिंड दे नौजवान वीर होण चीक शरारत हुंदी ते तारियां हौसला वधाई लै वी ब्लेयर खानप्रिया हैप्पी पंडित जफा लाओ ते कमाल होवेगा। पर हथा निकला जाना नौजवान मुठ्ठी पर शरीर है सुरली नाम है धनी पिंड है धनी पिंड दे वल्लों चार जाफी है ते गिंदा नाम है बलेर खानपुर दा। ये नौजवान कबड्डी पा रहा सामने पेटा वाला भी तक रहा है। ये चाचा गिंदा मशहूर है ते कहिंदे भी छोटा गिंदा साडा विदेशा दे वसा है वीर पर सामने कबड्डी ते एक गिंदा बलेर खानपुर वाला नंबर जोड़ गया टीम दे वास्ते। बिट्टू बिहारीपुर जी एक सौ रुपया बग्गे दे वास्ते मेरे सत्कार योग वड्डे वीर पंडित देवराज जी दे रहे ने क्योंकि जिहड़ी माया दे हौसला वधाई हुंदे खिडारियां वास्ते ਇਹ ਫਰਬਲੁੱਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਵੀਰਾਂ ਦਾ। ਔਰ ਲਓ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਜੁੜੀਏ ਤੇ ਪੁਆਇੰਟ ਦੇਖੋ ਕਿਹੜੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹੈ। ਇਹ ਜੋਗਾ ਨੌਜਵਾਨ ਨੰਬਰ ਟੀਮ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਲੈ ਗਿਆ ਜੋਗਾ ਤਨੀ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਬਲੇਰ ਖਾਨਪੁਰੀਏ ਬੱਗੇ ਨੇ ਪਾਈ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ ਹੈ ਚਿੱਟੀ ਨਿੱਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਨ ਗੋਰਾ ਨਿਸ਼ੁਰ ਰੰਗ ਹੈ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕਬੱਡੀ ਹੈ ਵੱਡਾ ਤਜਰਬੇ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਚਾਰ ਜਾਫੀ ਨੇ ਤਿੰਨ ਮੋਨੇ ਹੈ ਇੱਕ ਗਿਆਨੀ ਹੈ ਕਿ ਕਲਗੀਆਂ ਵਾਲਾ ਲਿਖਾਂ ਕੀ ਸਿਫਤ ਤੇਰੀ कागज कलम तो तेरा आकार वड्डा तेरे चोज तेरी वड्याई वड्डी तेरे गुणा दा चोजी भंडार वड्डा कीती तन कुर्बानी मेरे शहनशाह जी कीता सिरा दा तुसी व्यापार वड्डा के जुगा जुगणा लथना खालसे तो सिख कौम ते तेरा उद्धार वड्डा। 500 रुपया मेरे सत्कार योग मक्खन हाजी जी दे सपुत्र रांझा जी सारी टीम ली ते 100 रुपया दास वास्ते जो भी इकट्ठे पढ़ाई भी कीती है रांझा जी 100 रुपया मेरे बाद तेरे 500 रुपया सारी टीम दे वास्ते 100 रुपया बग्गे दे वास्ते पंडित देवराज जी उन्होंने भेजा। लड्डू भाई जी दो मिनट मेरे पासे वाले आउणगे ते पैसे जिहड़े कोल प्रभावित करो। लाओ खेड मैदान जुड़िए गिंदा बलेर खानपुर दा वधा कबड्डी पाउण दे वास्ते चार ने उधर तैयार चार के एरिया दी विचो नौजवान कैंची ला के गिट्टा जगड़ रहा है और फिर खुच नूं कढ़न दा यतन कीता जा रहा है। इसमें लक फड़ना भी यतन किया जा रहा है वक् वक् दा पे जला रहा है कि मुहारत